इतनी ज्यादा हो गई है ना कि कोई इंसान एसी के बिना तो रह ही नहीं सकता। तो मैं निकल गई हूँ एसी लेने के लिए और मैं आ गई हूँ IFB पॉइंट जो है MI रोड जयपुर में, जहाँ मिलती है सबसे अच्छे दामों में IFB ब्रांड की एसी, जिसमें 10 साल की कंप्रेसर वारंटी और 5 साल की पूरे कंप्लीट एसी की वारंटी हमें मिलती है। एंड इसे हम मोबाइल से भी कनेक्ट कर सकते हैं और साथ में इसमें मिलता है हाइब्रिड मॉडल जिसे हम वॉइस से भी कनेक्ट कर सकते हैं। एंड इट हैज 5 स्टार रेटिंग एंड 7 मिलियन सेटिस्फाइड कस्टमर्स। तो देर किस बात की, टाइम आ गया अपने घर को कूल एंड कंफर्टेबल बनाने का। इसी के साथ साथ हमें यहाँ पर मिलता है IFB ब्रांड का फ्रिज, जिसे हम 0 रुपए डाउन पेमेंट पर खरीद सकते हैं, जिसमें हमें 4 साल की कंप्लीट वारंटी और 10 साल की कंप्रेसर की वारंटी मिलती है। इंडिया का फर्स्ट कन्वर्टी कूल फ्रिज, जिसमें कन्वर्टी कूल के तौर पर फ्रिज की कूलिंग को हम ऊपर से नीचे तक फैला सकते हैं। तो इतना सब कुछ एक ही जगह, तो फिर बिना देर किए शेयर कीजिए रील को अपने दोस्तों को और फैमिली के साथ और विजिट कीजिए IFB पॉइंट MI रोड जयपुर।